दिल्ली की ठंडी सुबह थी। विवेक अपने रूम में गहरी नींद में सो रहा था। उसका अलार्म ट्रिंग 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 जोर जोर से बजने लगा। अजय बोला, विवेक उठ जा भाई, ड्यूटी का टाइम हो गया। गोली ने तकिया फेंकते हुए कहा, हर दिन यही ड्रामा करता है तू। बट विवेक करवट बदलकर बोला, बस 5 मिनट और। अजय और गोली ने एक दूसरे को देखा, फिर दोनों ने मिलकर उसका कंबल खींच लिया। विवेक उछलकर बोला, अरे ठंड लग रही है यार। गोली बोला, ठंड नहीं, अब ड्यूटी का टाइम लग गया है। आखिर विवेक नींद में ही उठकर तैयार होने लगा और भागते हुए बोला, एक दिन ये अलार्म को ही ड्यूटी पर भेज दूंगा।